नमस्कार सर, ये एक सिक्योरिटी अलार्म है। इसका कंपनी का नाम हीमैन है। ये अपने को अपने घर में, अपने दुकान में चोरी होने से बचाता है। मान के चलो, अगर कोई अपना दुकान का शटर खोलने की कोशिश करता है तो अपने को ये सिक्योरिटी की तौर पे अपने को बजर बजेगा, इसमें साउंड आएगा ज़ोर से। इसके डर से चोर अपने आप भाग जाएगा। या मान के चलो हम घर में गहरी नींद में है और अपने को अपने दरवाजे के पास या खिड़की के पास अगर चोर आता है तो अपने को ये इंटीमेट करेगा आवाज़ करके कि अपने के घर में कोई नज़दीक आया है करके। ये हीमैन सिक्योरिटी अलार्म, इसकी कीमत भी बहुत ही कम है। ये वर्किंग कैसे करता है मैं आपको दिखाता हूँ। मान के चलो अगर इसके नज़दीक कोई आया तो ये अपने आप साउंड करके बताएगा। ये देखिए, ऐसे ये बाजू में जो स्पीकर लगा है इसकी हम दूरी कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये जो बाजू में जो स्पीकर लगा है इसकी दूरी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखो, हल्का सा भी अगर कुछ मूवमेंट हुआ तो अपने को बजर साउंड करके बताएगा। हीमैन सिक्योरिटी अलार्म बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। ये आप अपने घर में लगा सकते हैं, दुकान में लगा सकते हैं। कीमत भी इसकी ज़्यादा नहीं है। थैंक यू।